To introduce to you Mr. Kuwar Sachdev, Managing Director, Sukam Power Systems Limited. Considering his achievements, I think it's impossible to talk about him in such a limited time. However, making a small attempt, sir is of course a young and dynamic professional and the main force behind the company's phenomenal growth. In a very short time, he has brought Sukam to the top league of companies in its class. With innovation as his mantra, he has introduced a wide range of the finest power electronic products using the world's most advanced technologies, India's number one inverter and Sinai, India's first and only DSP, sine wave inverter, are two fine examples of his innovative approach. Mr. Sachdev is a graduate in Mathematical Statistics Honours and an LLB from Delhi University. Interestingly, though being a non-techie, he keeps abreast of the world's latest technologies. As head of Sukam's professional electronic unit, he is constantly conceptualizing and testing the production of innovative products which can revolutionize people's lives. Sir, I can speak out myself. Sorry guys, bada boring ho jayega, huh? So, मैं एक्चुअली स्टूडेंट्स के साथ बहुत देर के बाद ऑलमोस्ट आफ्टर वन ईयर आई एम कमिंग टू एनी कॉलेज सो मैंने सोचा कुछ प्रेजेंटेशन में चेंज करना चाहिए यू नो अदरवाइज जनरली प्रेजेंटेशन आर वेरी बोरिंग सो आई विल जस्ट गिव यू अ ब्रीफ ओवरलुक ऑफ सुकम फर्स्ट एंड देन आई विल टॉक अबाउट माय स्टोरी पहले बताओ कितने लोग हैं जो हिंदी नहीं समझते यार हाथ उठा लिया तो मतलब हिंदी आती है यार सो मेरा नाम कुंवर है और गलती से सुकम मैंने शुरू करी और आप में से कितने लोग हैं जो एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं क्या बात है ये मुझे देख के बनना चाहते हैं या वैसे ही बनना चाहते हैं तो चलो थोड़ा मजा चखते हैं कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है थोड़ा सा आइडिया लेते हैं एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है सो दिस इज एन एड विच इज यू नो हमारी जो आज की लेटेस्ट एड चल रही है टीवी में ushering in the newest international technologies in the power solutions sector. The corporate center and the R&D center are both powered by Sukam's 300 kVA inverter backup. At Sukam, we believe that the best means of growth come from within. We train and retain our people, groom them for higher positions, and encourage them to grow professionally as well as personally. We believe in an open door policy, open minds as well. Everyone enjoys working at Sukam.
the company's production facilities can match the best in the world. The Sukam plant has implemented TQM practices in all its departments, and the stress on quality is visible everywhere for the materials, processes, and finished products. And R&D is the company's path to the future. Sukam's R&D center is not only the most advanced in this industry, but is also the only one recognized by CSIR, the Council of Scientific and Industrial Research, Government of India. The most advanced equipment, the most qualified people, and the commitment of the top management to invest in R&D. Sukam has already been granted over 20 patents and are applying for around 12 to 15 technology patents a year, both in India and the USA. So basically we are invested by Reliance and Temasek. Temasek is a Singapore government, and this investment took place in 2006. So ये हमारा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है। तो एस बी गांगुली है जो अभी एक चेयरमैन एक साइड के रिटायर हुए हैं, उन्होंने हमारा बोर्ड ज्वाइन किया है। मिस्टर संजय कुलकर्णी है, ही वॉज द फाउंडर ऑफ सेंचुरियन बैंक। मिस्टर मदन कोटनला यहाँ के अपना एक्साइड यूएसए, एक्साइड कॉर्पोरेशन ऑफ यूएसए इज अ सेपरेट कंपनी। पता नहीं आप लोगों को कितनों को पता है एक्साइड इंडिया और एक्साइड यूएसए कॉर्पोरेशन तो डिफरेंट कंपनीज हैं। बेसिकली एक्साइड कॉर्पोरेशन ऑफ यूएसए इज अ रियल एक्साइड। सो ये सीईओ थे, इन्होंने ज्वाइन किया कंपनी के बोर्ड पर। संजीव सैनी, इसने मेरे साथ पिछले 14 साल से काम कर रहा है बोर्ड पे। सो दिस इज अ रीसेंट, यू नो वी हैव हैड अ जॉइंट वेंचर विद कोलर, कोलर यूएसए। में 200 सर्विस सेंटर्स हैं ऑल अक्रॉस इंडिया, एंड 50 सर्विस सेंटर्स हैं जो हमारे इंटरनेशनल उसमें हैं। मैं इसलिए थोड़ी वीडियोस दिखा रहा हूँ कि थोड़ा आपको कंपनी में इंटरेस्ट आएगा, उसके बाद मैं बता दूँ क्या करते हैं हम लोग। So we organize a lot of business partner meets. So I start my story now. Basically मैं बहुत ही ordinary family से हूँ। मेरे father जो थे railways में थे, और हम तीन भाई हैं, और मैं बीच वाला हूँ। ये चीज़ों में ज़्यादा मज़ा आता है आप लोगों को, हाँ। तो मैं government school में पढ़ा हूँ, और मेरा पढ़ाई लिखाई में कोई ज़्यादा इंटरेस्ट था नहीं, मतलब स्कूल कैसे पास हो गया पता नहीं। अब बड़े सारे लोग रिलेट कर रहे होंगे, हम भी ऐसे ही हैं।
पर ज्यादातर सेल्स और मार्केटिंग में मैंने देखा है जितने नालायक होते हैं वो ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं। अब ये तालियां ऐसे लग रही है कि ज्यादातर नालायक बैठे मेरे जैसे लोग के। चलिए, सो बेसिकली स्कूल में मेरे बड़े ब्रदर ने ट्वेल्थ के बाद पेन बेचना शुरू किया साइकिल पे। हमारे घर के हालात कोई बहुत अच्छे थे नहीं, फादर बिजनेस करना चाहते थे और साथ में नौकरी भी कर रहे थे, तो वो दोनों चीज़ों में से किसी में भी सक्सेस नहीं ले पा रहे थे। एंड उन्होंने बड़ी पार्टनरशिप्स करी, तो जो पार्टनर बनता था वही बिजनेस आगे बढ़ा लेता था। तो मैंने ज़िंदगी में उसी टाइम सोचा मैंने कभी कोई पार्टनरशिप नहीं करूँगा लाइफ में, और मैंने कभी करी भी नहीं कोई पार्टनरशिप। सो जब स्कूल से निकला तो मैंने भी अपने ब्रदर के साथ काम करना शुरू किया, पेन बेचना शुरू करे। तब मेरे ख्याल से मैं 16-17 साल का होऊंगा, तो मुझे समझ आ गया पेन बेचे जा सकते हैं। और फिर कॉलेज में गया, गलती से ट्वेल्थ में नंबर अच्छे आ गए, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में हिंदू कॉलेज है वहाँ पर एडमिशन मिल गई। और कोर्स कौन सा किया? स्टैटिस्टिक्स। एंड अगर आप मुझसे पूछो स्टैटिस्टिक्स का, मुझे ABCD नहीं आता। वो जब मुझे रटने के लिए बोला जाता था कि ये थ्योरम रट लो, वो कर लो, मेरे लिए बड़ा मुश्किल होता था, पता नहीं मैंने कैसे पास किया। एंड ऑल दीज 3 ईयर्स आई वॉज वर्किंग विद माई ब्रदर। तो वो धीरे धीरे उसकी बढ़ता गया, वो स्कूटर पे आया, फिर कार पे आ गया, फिर हमने एक सदर बाजार में दुकान खरीद ली, और मुझे भी लगा कि नहीं पेन लाइन में काम करना है। तो पढ़ाई करने का कोई ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था, मुझे पता था बैठना तो दुकान पे ही जाके। तो सुकैम ब्रांड जो था मैंने कॉलेज के टाइम में रखा था पेंस के लिए, कि मैं पेंस बनाऊंगा और उसके ऊपर ब्रांड करूंगा। फिर जब मैं कॉलेज से बाहर निकला तो मैंने ब्रदर के साथ एक्चुअल में जब काम करना शुरू किया तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि उसका और मेरा थॉट प्रोसेस बहुत डिफरेंट है। मुझे ब्रांड चाहिए था, मुझे मैन्युफैक्चरिंग चाहिए थी, और मैं बहुत कुछ करना चाहता था। उस टाइम पे एक लक्सर ब्रांड हुआ करता था, आज भी लक्सर ब्रांड है। मैं सोचता था मैं लक्सर ब्रांड के सामने जाके खड़ा होऊंगा, मतलब आई विल क्रॉस दैट ब्रांड। एंड पर मेरे ब्रदर को थोड़ा सिक्योरिटी का प्रॉब्लम हो गया, कि उनको लगता था नहीं जो हमने क्रिएट किया है इसको जैसे चल रहा है वैसे चलना है, हमने डिस्ट्रीब्यूशन करनी है। तो थोड़े देर के बाद मुझे रियलाइज हुआ, आई वर्क विद हिम फॉर 2 ईयर्स, एंड 2 साल के बाद मेरा दुकान में बैठने में कोई इंटरेस्ट नहीं था, तो मैंने उसको छोड़ा और फिर मैंने नौकरी ज्वाइन की। क्योंकि मुझे पता नहीं था मुझे लाइफ में क्या करना है, कि जो सोच के चला था कि भाई मैं कॉलेज से पेन का काम करूँगा, तो मुझे लगा कि यार ये तो मेरे, और मैं अपने ब्रदर के अगेंस्ट कम्पीट नहीं करना चाहता था। मैंने कहा ये उन्होंने बिजनेस शुरू किया, आई डोंट वॉन्ट टू कम्पीट। फिर मैंने 2 साल नौकरी करी, वो भी एक कम्युनिकेशन कंपनी में, और मुझे बहुत जल्दी थी बिजनेस करने की दोबारा से। और फिर उसी लाइन में मैंने बिजनेस शुरू किया, केबल टीवी का बिजनेस। तो उसमें हम MATV CATV के यू नो प्रोजेक्ट्स किया करते थे, और मेरा इलेक्ट्रॉनिक से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि ना कोई मतलब अपनी स्टडीज़ में कोई इलेक्ट्रॉनिक्स का लेना देना ही नहीं आया था। तो जब मैंने काम शुरू किया तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स का ABCD नहीं आता। एंड यू नो प्रोजेक्ट तो ले लिया, क्योंकि सेल्स तो करनी आ गई थी, वो तो मैं 10th क्लास से कर रहा था, लेकिन प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करने में बड़ी मुश्किल आई। तो यू नो स्लोली स्लोली मैंने रियलाइज़ किया, पहले शाम को उसी कंपनी जिसमें मैं काम करता था, शाम को उनके लोग लेके आता था, प्रोजेक्ट करता था उनके साथ, तो वो अपनी मर्जी से करते थे नहीं करते थे, थके हुए होते थे वो लोग भी। और जब मैं किसी को बोला भाई मुझे कोई ज्वाइन कर लो, तो मुझे कोई ज्वाइन करने को भी तैयार नहीं था। तो सोचा यार इसके साथ कैसे काम होएगा। तो एक पहला जो मैंने एम्प्लॉय रखा हुआ एक था, मैं अपनी नानी के यहाँ गया हुआ था, और वहाँ पे कोई प्लम्बर आया हुआ था, उसने कहा मेरा बेटा कुछ नहीं करता, तो मैंने कहा ये मुझे दे दो आप। एंड दैट वाज माय फर्स्ट एम्प्लॉय। तो उसके साथ उन लोगों के साथ उसको लगाया, काम करना शुरू किया, मैंने भी सीखना शुरू किया उन लोगों के साथ काम। ऐसे करते करते मेरा इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्ट आ गया, एंड दैट्स हाउ आई स्टार्टेड माय लाइफ। सो बेसिकली ये मेरा पहला ऑफिस था, अगर आप देखें कॉर्नर वाला, कहाँ से है इसका लाइट, ये दिस वाज माय ऑफिस। ये मेरे ख्याल से 100-150 स्क्वायर फीट होगा, जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग भी शुरू करी और लोगों ने को भी ज्वाइन कराया, दैट वाज माय ऑफिस। फिर मैंने डिशेस का मतलब धीरे धीरे केबल टीवी का काम बढ़ने लगा, फिर हमने डिशेस मैन्युफैक्चर करना शुरू करी। ये 10,000 रुपये तो मैंने कंपनी से जो, क्योंकि मैं अपने ब्रदर से अलग होकर, मैंने अपने फादर से आफ्टर 10th क्लास मैंने अपने घर से कभी कोई पैसा नहीं लिया। ऐसे हमारे घर में कोई इतना पैसा था भी नहीं कि मैं कहूँ कि मतलब इतना कोई घर में ऐसा था नहीं कि मुझे मिलता और मैंने ना किया हुआ है,
बट सो जो पहली सैलरी जो सैलरी थोड़ी बहुत जोड़ी थी मैंने उससे बिजनेस शुरू किया था. सो ऐसे बहुत सारे किस्से हैं मेरी लाइफ के जो मैंने किए. मुझे याद है एक टाइम मेरी शादी हो गई थी और बच्चे भी थे. बच्चे भी मेरे ख्याल से 5, 5, 6, 6 साल के बच्चे होंगे. मेरे दो बेटे हैं. नाउ वन इज 23 ईयर ओल्ड एंड वन इज 18 ईयर ओल्ड. सो अभी तो मेरी वाइफ को था कि भाई घर बनाना है और मेरे को भी था कि घर बनाना है. लेकिन मैंने उस समय एक स्पेक्ट्रमलाइजर खरीदा जो मेरे लिए टेक्निकली बहुत जरूरी था एंड इट वाज अराउंड 20 लाख्स एट दैट टाइम. एंड दैट टाइम 20 लाख मींस आई कुड बॉट ए यू नो अ कोठी एट दैट टाइम. सो ऐसे बड़े सारे इंस्टेंसेज हैं मुझे जो आप याद आते हैं कि मैंने नॉर्मल वे से काम नहीं किया. मेरा पैशन अपने काम के अंदर था, सीखने में था और अपने इट वॉज ऑल कंपनी इन माई लाइफ. सो दिस वॉज इन्वर्टर की भी बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है. मैं केबल टीवी में ठीक ठाक काम कर रहा था. अराउंड 3-1 करोड़ रुपए की मेरी टर्नओवर होगी उस समय. 70-80 लोग काम कर रहे थे और मेरे घर में इन्वर्टर लगा हुआ था और एक जो ठीक करने वाला सर्विस इंजीनियर आता वो बार बार आता था और बार बार कभी इन्वर्टर उठा के ले जाता था, कभी बैटरी उठा के ले जाता था. तो मैंने एक दूसरे से पूछा, भैया ये इसमें क्या है कि क्या इसमें प्रॉब्लम है? कहते सर आपको समझ नहीं आएगी, ये इलेक्ट्रॉनिक्स है. एंड शायद मेरा उसने ईगो हर्ट कर दी. तो हमने इन्वर्टर खोला और फिर मैंने देखा उसमें जिस तरह का इन्वर्टर था, क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक्स में ऑलरेडी था. मैं उस टाइम एम्पलीफायर बना रहा था, सैटेलाइट रिसीवर बना रहा था, बड़े सारे इलेक्ट्रॉनिक्स का ही काम कर रहा था. तो मुझे इतनी समझ आ गई थी कि इलेक्ट्रॉनिक्स का सर्किट क्या होता है. तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है भाई. हमने खोल के देखा एंड देन आई टुक इट टू माय फैक्ट्री. एंड उस समय मेरे पास बहुत मतलब ऐसे कोई R&D के इंजीनियर्स नहीं थे, इंजीनियर्स ही थे. तो मैंने उनको बोला यार इसको खोलो, इस पर काम करते हैं. तो हमने इधर उधर से इन्वर्टर मंगाए, बाहर से भी कुछ इन्वर्टर थे. बाहर ऐसे कोई इन्वर्टर मिलते नहीं थे जिसमें इंडिया के जैसे पावर बैकअप की कोई रिक्वायरमेंट होती है. थोड़े दूसरे तरह के इन्वर्टर थे. तो हमने सारे खोले और फिर हमारे भी इंजीनियर्स बड़े मतलब उनको पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की कोई नॉलेज नहीं थी. तो हमने एक इन्वर्टर बनाया. आप सोच सकते हैं कैसा इन्वर्टर बना होगा. और वो भी मैंने अपने सारे दोस्तों के यहाँ लगवाए. एंड आप भी सोच सकते हैं कि उनकी वाइफ्स ने क्या सोचा होगा मेरे बारे में. सो जैसे तैसे करके हमने पहले साल में 100 इन्वर्टर बनाए और पूरे 2 साल लग गए वो इन्वर्टर्स को चलाने में. एंड जब वो चलने लगे तो हमें पता लगा कि जो हमने टेक्नोलॉजी ईजाद की है वो जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी उससे बड़ी डिफरेंट है. एंड 1/4 द साइज ऑफ द इन्वर्टर. उस समय लोग 2 बैटरी पर इन्वर्टर चलाते थे, हमने सिंगल बैटरी का बनाया और बड़े सारे फीचर्स. आई डोंट वांट टू बोर यू. तो वो इन्वर्टर बन के चलने लगा और फिर आई है प्रॉब्लम कि इसको बेचना कैसे है. सो हमने डायरेक्ट मार्केटिंग करी, क्योंकि जो उस टाइम जितने भी मैन्युफैक्चरर्स थे वो सब अपने अपने इन्वर्टर बनाते थे. कोई 500 इन्वर्टर, कोई 1000 इन्वर्टर, और सारे इन्वर्टर अपने अपने बेच के आते थे, अपनी ब्रांड में बनाते थे और वो रेडी नहीं थे किसी और का ब्रांड बेचने के लिए. सो स्लोली स्लोली हमने अपने ब्रांड पे टेली मार्केटिंग करके, अखबारों में ऐड करके बेचने शुरू करे और धीरे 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 वो इन्वर्टर चलने लग गए. एंड फिर डीलरों को लोगों को भी पता लगा कि यार ये तो टेक्नोलॉजी दूसरी है. तो कई लोगों ने सोचा यार इससे पहले कि टेक्नोलॉजी हमारी को हिट करे हम इसके साथ जोड़ते हैं. तो ऐसे कर करके हमने बड़ी मुश्किल से डीलर डिस्ट्रीब्यूटर क्रिएट करे और वही डिस्ट्रीब्यूटर क्रिएट करे जो खुद मैन्युफैक्चरर्स थे. सो फिर बड़ी सारी सेल्स स्ट्रैटेजीज करी, अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट किया, एम्प्लॉयज़ की ट्रेनिंग करी, क्योंकि हमारे पास ना तो R&D के लोग थे, ना सेल्स के लोग थे, ना सर्विस के लोग थे और ना ही मतलब किसी भी एंगल से हमारे पास मैन्युफैक्चरिंग के लोग भी नहीं थे. स्लोली स्लोली हर चीज़ का मतलब जोड़ तोड़ से सीखा, हर चीज़ जोड़ तोड़ से सीखी. ऐसा नहीं कि कुछ ऑर्गेनाइज वे में था और हमने काम किया. लोगों ने सुकैम की बड़ी ऐड देखी है. लोग सोचते हैं बड़ी पैसे होंगे कंपनी के पास कि इन्होंने इतनी ऐड कर रखी है. बट शुरू में शायद मैं आपको बता नहीं सकता कि जब मेरे से कोई बोर्ड भी लेने आता था ना, लोग बोलते थे कि बोर्ड दे दो, तो मैं बोलता था बोर्ड कितने का, 1000 रुपये का आता है, 1000 रुपये का डिस्काउंट दिया. बट मैं कभी बोर्ड नहीं लगाता था. तो एक दिन ऐसी किसी आदमी ने मुझे हिट किया कि भाई आपका ब्रांड नहीं है. मुझे ये पता नहीं था ब्रांड होता क्या. हम कंपनी चला रहे थे, पैसा कमा रहे थे, बहुत अच्छा सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, तो ब्रांड के बारे में आइडिया. उसने बोला नहीं जी आपका ब्रांड नहीं है, उस आदमी का ब्रांड है. तो वो भी चीज़ हिट कर गई. हमने कहा चलो ब्रांड भी देखते हैं क्या होता है.
तो हम एक हमारी जिस ऑफ मेरे एक ऑफिस था दिल्ली में, जहाँ पे उसी उस पे फ्लोर पे एक एडवर्टाइज़र का ऑफिस था, तो उससे मिलने गया। मैंने कहा बॉस ये ब्रांड ब्रांड क्या होता है? बोलते सर ऐसे ऐसे ये आप एक साल का प्लान बनाइए, 40 लाख रुपये खर्च होंगे और आपका ब्रांड बिल्ड होना शुरू हो जाएगा। मैं कहा 40 लाख दिमाग ख़राब है यार, कुछ और कर लेंगे इससे, इसको मैं अपने एम्प्लॉइज में बांट दूँ, ये कर दूँ तो बहुत। बोलता नहीं सर ऐसी ब्रांड बनता। मैंने कहा चलो तुम्हारी बात भी मान लेते हैं यार। देन हमने ऐड करना शुरू करा अखबारों में, छोटे छोटे एड्स, एंड आई रियलाइज दैट इट्स रियली वर्किंग आउट। फिर हमने सोचा चलो हम एडवर्टाइजिंग सीख लेते हैं। तो ऐसे करते करते पहला जो मेरा एडवर्टाइजिंग का कंसेप्ट था वो ये था कि बोर्ड लगवाना ढाबों पे। तो हमारे पास कुछ सेल्स के लोग थे जो बहुत अच्छा काम नहीं कर रहे थे। मैंने बोला जाओ भैया ढाबों पे बोर्ड लगाओ और सो यू वोंट बिलीव, हमने ढाबों पे बोर्ड लगाने शुरू करे। और हमारी कंपनी में था लोग के सर नीचे लिखे इन्वर्टर वगैरह। मैंने कहा नहीं कुछ नहीं लिखना, सिर्फ सुकम लिखो। एंड हमने धीरे से नॉर्थ में शुरू करा, फिर वेस्ट ईस्ट करते करते 3-1 साल में हमने बहुत सारे ढाबे कवर कर दिए सुकैम के साथ। और उसका इफेक्ट यह था कि अभी मैं देखता हूँ जितने भी लोग हैं बड़ी बड़ी कंपनियाँ, उन्होंने भी ढाबे पर बोर्ड लगा डाले। मैं सोचता था मैं तो पागल हूँ, मैं ढाबे पर बोर्ड लगा रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगा कि हम जब निकलते हैं तो जो हाईवे से निकलते हैं लोग तो बहुत टाइम होता है, और जब ऐसे ऐसे कोई बोर्ड होते हैं और कंटिन्यूटी में दिखते हैं तो एक रजिस्टर होता है। पर मैंने देखा एयरटेल, और उसके बाद हमने तो ढाबे वालों से पैसे भी लिए थे, उनका नाम नीचे लिख के आते थे और उनसे कुछ पैसे ले आते थे और बाकी लोग अब उनको पैसे देते। अब तो हम ढाबे बोर्ड लगाना बड़ा एक्सपेंसिव काम हो गया। एक दिन मैं कश्मीर में गया, तो कश्मीर में मैं शिकारे पे जा रहा था और उस बंदे की ना बोट चोरी थी। तो मैंने कहा यार ये तो बहुत वो है, तो मैंने अपने लोगों को बोला क्यों नहीं हम सारे शिकारे सुकैम से रखते हैं। हमने सबके साइज लिए और सुकैम रख दिया। एंड यू वॉन्ट बिलीव, विद इन 2 मंथ्स एवरी शिकारा वॉज एयरटेल। सो ऐसे बहुत सारे हमने काम किए। अब चलो काम पे आ जाते हैं, हमने क्या क्या किया लाइफ में। तो हमने एक प्लास्टिक इन्वर्टर बनाया। इसकी भी एक स्टोरी है कि हमारा कस्टमर था, रात को दारू पी उसने, उसके बाद उसने उसमें दारू गिरा दी इन्वर्टर पे और टच कर दिया, मतलब 3 काम इकट्ठे करे। सो मैंने सोचा चलो कोई ऐसा इन्वर्टर बनाया जाए जिसमें मतलब लोगों को शौक ना लगे। तो हमने एक प्लास्टिक इन्वर्टर बनाया, एंड इट वाज अ रियल एफर्ट बिकॉज इसको 2.5 साल लग गए बनाने में, क्योंकि इन्वर्टर के अंदर जो हीट होती है अराउंड 140 डिग्रीज 150 डिग्रीज होती है, और जो ऑर्डरी प्लास्टिक है वो 70-80 डिग्री पे जल जाते हैं। तो वी वर्क विद जी प्लास्टिक्स एंड हमने ये डिज़ाइन किया इन्वर्टर। फिर इंडिया टुडे ने डिकेड की 10 जो इनोवेशन थी उसमें इसको डाला। फिर हमने होम यूपीएस का इजाद किया, जिसमें इन्वर्टर के साथ आपको घर के लिए यूपीएस नहीं चाहिए, तो हमने एक नाम दिया होम यूपीएस। इसमें भी एक बड़ी अजीब सी कहानी है। मेरे पास टाइम है ना थोड़ा बोलने का? तो मैं अपने R&D के हेड के साथ बैठा था, मैंने बोला यार ये जो घरों के लिए कंप्यूटर यूज करते हैं ये बकवास सी चीज़ है, क्यों नहीं अपने इन्वर्टर के अंदर स्विचिंग टाइम फास्ट करते हैं? उन्होंने बोला सर ये प्रॉब्लम हो जाएगी वो प्रॉब्लम हो जाएगी, पर मैंने कहा चलो कोशिश करते हैं। तो हमने ये प्रोडक्ट ईजाद किया, और इसमें हमने कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं करे, बहुत माइनर चेंजेस थे, रादर वी सेव्ड मनी कंपेयर टू इन्वर्टर। एंड इससे हम घरों के अंदर जो कंप्यूटर चलते हैं या जो लोग कंप्यूटर चलाते हैं इसको कंप्यूटर के साथ लगा सकते थे। तो सारी इंडस्ट्री पहले तो 1.5 साल यही रहा कि भाई ये तो चलेगा नहीं प्रोडक्ट, सारे कंपटीटरों ने बहुत कोशिश करी, और जब ये चलने लगा तो सबने कॉपी करा, और आज की डेट में आप देखेंगे कोई इन्वर्टर नहीं मिलता बाजार में, सब उसको होम यूपीएस लिखते हैं, कंसेप्ट ही चेंज हो गया। सो देन बड़े सारी फिर एक के बाद एक इन्वर्टर साइन वेव एंड डिफरेंट टाइप ऑफ इन्वर्टर UPSs, एंड वी केप्ट ऑन यू नो चेंजिंग द टेक्नोलॉजी। सो फिर हमने AC के लिए इन्वर्टर बनाया, एंड दैट वाज आल्सो ए वेरी सक्सेसफुल इन्वर्टर। एंड सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या था हमारे पास, कोई भी चीज़ कॉपी करने के लिए नहीं थी, क्योंकि अगर कॉपी करने के लिए होता तो हमारा दिमाग वही रहता कि हमने ये चीज़ बनानी है ऐसे ही होती है। सो हमने सब चीज़ें अपने एक्सपेरिमेंट्स कर करके बनाई, मतलब फेल हो रहे हैं सक्सेस हो रहे हैं, फेल हो रहे हैं सक्सेस हो रहे हैं, तुक्के लगा रहे हैं।
एंड धीरे धीरे R&D भी बिल्ड होती गई, और R&D में भी ऐसे ऐसे बच्चे थे जो जिन्होंने बेचारों ने कभी R&D करी नहीं थी। ये मैं सच बता रहा हूँ आप लोगों को, बाकी बाहर में बचा के बता देना नहीं तो इमेज खराब हो जाएगी। सो अल्टीमेटली जब हम धीरे धीरे हमने एक्सपोर्ट करना शुरू करा, एक्सपोर्ट करने की भी एक ऐसी स्टोरी है, श्रीलंका में पावर प्रॉब्लम्स हो रही थी तो कोई ढूंढता ढांढता हमें आ गया कि भाई साहब आपके इन्वर्टर हैं, तो हम श्रीलंका में जाके बेच के आए और श्रीलंका में काम करना शुरू किया, बहुत अच्छा काम हो गया, तो हमें समझ आया कि हम बाहर भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फिर हमने अपने 2-3 बच्चे थे जो अच्छा काम कर रहे थे, हमने बोला बेटा चलो जाओ बाहर जाओ देख के आओ, तो जिन बच्चों के कभी जिंदगी में पासपोर्ट भी नहीं बने हुए थे उनके पासपोर्ट बनवाए, और उन्होंने कभी इंडिया में ट्रैवल भी नहीं करा था, बाई एयर ट्रैवल भी नहीं करा था उनको, सीधा एक लड़का था जिस बेचारे ने कभी जिंदगी में ट्रैवल नहीं किया था बाई एयर, उसको पहला ट्रैवल बांग्लादेश, एंड दैट्स हाउ वी स्टार्टेड द एक्सपोर्ट्स। सो देन वी वर्क्ड ऑन टेलीकॉम सॉल्यूशंस, टेलीकॉम टावर्स पे हम लोगों ने जनरेटर टाके इन्वर्टर लगाए, वी आर वर्किंग विद ऑलमोस्ट ऑल द कंपनीज। सो ऐसे बड़े सारे प्रोडक्ट है जो हमने सोलर पे काम किया, सोलर में हमने बहुत सारे प्रोजेक्ट किए हैं अभी। सॉफ्टवेयर बनाए, फिर हमने एक भारतीय वॉलमार्ट के साथ काम किया जहाँ पे जनरेटर इन्वर्टर इकट्ठा चलता है, छोटा जनरेटर बड़ा इन्वर्टर, अराउंड 50 KVA 60 KVA इन्वर्टर्स एंड स्मॉल जनरेटर्स। पेट्रोल पंप के लिए इन्वर्टर बनाए, डेंटिस्ट मशीन्स, पेप्सी, एक बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट किया हमने स्कॉट्स के साथ कि उनके ट्रैक्टर के अंदर इन्वर्टर लगाया, सो ये अभी उनका एक बहुत सक्सेसफुल ट्रैक्टर चल रहा है बाजार में। टेस्टिंग जिग्स, मैं ज़्यादा बोर नहीं करना चाह रहा, मैं सोचता हूँ ये एक्सपोर्ट में हमने काम करना शुरू किया, बहुत छोटी टीम थी, एग्जीबिशंस करी दुनिया में जाके, हर एग्जीबिशन में खड़े हुए, मतलब आज की डेट में वी डू अराउंड 20 एग्जीबिशन इन ईयर एंड देयर इज अ डेडिकेटेड टीम। एंड इफ यू गो टू अफ्रीकन कंट्रीज, आप नाइजीरिया, युगांडा, घाना, कीनिया, इथोपिया, ईस्ट अफ्रीका, वेस्ट अफ्रीका, साउथ अफ्रीका, यू विल सी आर ब्रांड। मे बी हम इतना ज़्यादा ब्रांड यहाँ नहीं चलता जितना ब्रांड हमारा वहाँ चलता है। बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल। सो चलिए मैं अब आपसे एक काम की बात करता हूँ। अभी तक तो मैंने लाइफ में हम सब क्या कर सकते हैं, मेरे से पहले मैडम बोल रही थी कि हमें अपना पोटेंशियल मालूम नहीं है, और ये मैं आपको सच बताना चाहता हूँ अपने एग्जांपल से कि हमें अपना पोटेंशियल मालूम ही नहीं, हम क्या कर सकते हैं। मुझे भी नहीं पता था कि मैं एक दिन ये कंपनी खड़ी करूँगा और आपके सामने आके खड़ा होऊंगा और बोल रहा हूँगा। सो इट इज़ ऑल जैसे जैसे अपॉर्चुनिटी मिलती जाती है, और अपॉर्चुनिटी किसी को मिलती नहीं है, अपॉर्चुनिटी देखने वाली बात होती है। और ज़्यादातर लोग, कई बार मैं सुनता हूँ लोग कहते हैं यार हमें कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, और मैं सोचता हूँ मुझे आज तक, मैं जब पैदल भी चल रहा था तो मुझे समझ आता है यार ये बंदे ने काम ठीक नहीं किया, ये और अच्छा किया जा सकता है। सो इफ यू हैव अ पॉजिटिव माइंड एंड थिंकिंग कि मैं क्या अच्छा कर सकता हूँ, क्या चल रहा है और मैं क्या कर सकता हूँ, और धीरे धीरे जब करने लगते हैं तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस आने लगता है। मैं आज आपके सामने खड़े होकर बोल रहा हूँ, शायद आज से 15 साल पहले मुझे किसी ने बोला होता है यहाँ के खड़े होकर बोल तो मेरी टांगें कांपती थी, लेकिन अब मैं बहुत जगह जाता हूँ, बहुत जगह बोलता हूँ, तो यूज्ड हो जाता है इंसान। सो एनीथिंग विच यू डू इट फॉर द फर्स्ट टाइम, इट इज़ वेरी वेरी टफ। मैं आपको अपने कॉलेज की बात बताता हूँ, मैं हिंदू कॉलेज में गया और गवर्नमेंट स्कूल से गया, और वहाँ पे सब इंग्लिश में टटर टटर करते थे और मेरे लिए बड़ा मुश्किल था वहाँ रहना, क्योंकि इंग्लिश के तो 4 शब्द नहीं निकलते थे ढंग से। सो किसी ने समझाया बेटा ये इंग्लिश नावल होते हैं पढ़ो, तो पहले साल में मैंने 23 नावल पढ़े, एंड कुछ भी चीज़ सीखनी है तो सीखी जा सकती है, ये नहीं है कि हाँ जी हमारे से होगा नहीं, बट ये कि अगर ये दिमाग में रहेगा कि मैं नहीं कर सकता, सामने वाला कर सकता है, तो ही प्रॉब्लम है। अभी भी बहुत सारे चैलेंज आते हैं लाइफ में, तो मुझे लगता है एक बार तो थोड़ा डर तो मुझे भी लगता है कि होगा नहीं होगा, फिर मैं अपने दिमाग को समझा लेता हूँ बेटा ये तो करना पड़ेगा, चॉइस नहीं है तेरे पास, एंड दैट्स माई स्टैंडर्ड
डायलॉग इन माय लाइफ. मैं सबको ये बोलता हूँ, बेटा चॉइस नहीं है लाइफ में, कर लो. अपने आप को भी ये बोलता हूँ, चॉइस नहीं है तेरे पास. सो यही डायलॉग अगर आप अपनी ज़िंदगी में सोचें, आज शायद माँ बाप ने आपको अच्छा पैसा दिया है, आप यहाँ आगे पढ़ने के लिए माँ बाप का पैसा यूज़ हो रहा है, बट आप में से शायद कई लोग कुछ बनना चाहते होंगे. कई लोग सिर्फ दूसरों को देख के सिर्फ अफेक्टेड होते हैं कि हाँ यार ये ऐसा होना चाहिए, बट कई लोग वाकई में बड़े सीरियस हैं लाइफ में. और जो लोग सीरियस हैं, मैं इतना ही कह सकता हूँ, आप कुछ भी कर सकते हो. आपको खुद अपना पोटेंशियल निकालना है. और कंपनियों में जाएंगे आप, कंपनियों में जाके आप देखेंगे, कॉर्पोरेट वर्ल्ड में आप जाके देखेंगे, तो कोई ऐसा नहीं है कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड में बड़ा कुछ ऐसा हो रहा है जो आप नहीं कर सकते. आप सोचोगे यार ये तो बड़ा ठीक सी नॉर्मल सी बात थी, ये भी नहीं कर सकता. मतलब कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, मैं ज़्यादा बोलना नहीं चाहता, बट कॉमन सेंस मिसिंग है. जो लोग अपना अपना काम अगर करना होता तो कैसे करता, नहीं यार सामने वाला कर रहा है ना, तू भी कर ले. एंड बड़े लोग आपको ट्रेनिंग देने वाले मिलेंगे जो आपको कहेंगे ऐसा ही चलता है यार यहाँ पे, बट जो उसके साथ फंस जाएंगे वो गलत साइड में चले जाएंगे. और जिन्होंने ट्रेनिंग लेनी होगी, नहीं सही क्या है वो करना है, तो फिर आप ठीक रास्ते पर चलोगे. गलत रोल मॉडल मत ले लेना, क्योंकि कॉलेज से बाहर निकलने के बाद जो दुनिया है उसमें रोल मॉडल्स बड़े सारे हैं. खराब रोल मॉडल्स भी हैं और अच्छे रोल मॉडल्स भी हैं. रोल मॉडल अपना ठीक ही रखना. थोड़ी देर हो सकता है लोगों को लगता है कि यार ये झूठ बोलने से या मैनिपुलेशन करने से आगे जाते हैं, पर ज़्यादा बहुत बड़ा रास्ता है नहीं आगे जाने का, लिमिटेड रास्ता है. मैनिपुलेशन से, झूठ बोल के, या कॉर्पोरेट वर्ल्ड में लीजिए, कहीं पर भी ले लीजिए, जो लोग सक्सेस कर रहे हैं, रियल सक्सेस कर रहे हैं, दे आर ऑनेस्ट गाइस. दैट इज़ वॉट आई हैव लर्नड इन माई लाइफ. सो लेफ्ट राइट मत चले जाइएगा. ये मत सोचेगा कि बस ये करा वो करा. मैंने जो भी किया, मैंने ये सोच के नहीं किया कि मैं यहाँ आके यू नो मेरी सक्सेस हो जाएगी इसलिए मैं आ जाऊँगा. मुझे जो सही लगा मैंने किया, चाहे वो बोर्ड लगाना था, चाहे प्रोडक्ट बनाना था, एंड आई वॉज सिंसियर इन माई एफर्ट्स. जब भी प्रोडक्ट नहीं चला, कोई भी प्रोडक्ट बनाया नहीं चला पहली बार, तो हमने काम किया उसको ठीक कैसे किया जाए. किसी के घर में प्रोडक्ट लगाया नहीं चला, तो चार बार गए, माफ़ी मांगी कि नहीं भाई सॉरी जी नहीं चला पा रहे, पैसे ले लीजिए. लोगों ने कहा नहीं नहीं पैसे नहीं लीजिए, कोई बात नहीं आप ठीक कर दीजिए. और मैंने देखा है झूठ बोलना ज़्यादा मुश्किल काम है. आप किसी से भी, मेरे को ऐसे बड़े सारे इंस्टेंसेस आए जहाँ पे मेरे पास प्रॉब्लम आ गई कंपनी में, पैसे देने पड़ गए लोगों को. मतलब पैसे देने, मतलब जो लोग सप्लायर्स को पैसे देने के लिए नहीं थे, एम्प्लॉयज़ को पैसे देने के लिए नहीं थे, बट मैंने सबको बोला ठीक है जी आज पैसे नहीं है, जिस दिन होंगे ज़रूर दूंगा. ये नहीं बोला कि मैं कल दूंगा परसों दूंगा. एंड बिलीव कीजिए, सप्लायर्स ने मुझे उसके बाद भी माल दिया और एम्प्लॉयज मेरे साथ खड़े रहे. सो जब भी हम ज़्यादा, हम अपने दोस्त यार में भी देखते हैं. मैडम ने एक क्वेश्चन बताया इमोशनल कंसेप्ट का, इमोशंस के बारे में बात की, तो आप में से कितने लोग हैं जो सोचते हैं हम इमोशनल हैं, और कितने लोग सोचते हैं हम इमोशनल नहीं हैं? कम लोग हैं जो इमोशनल नहीं हैं. खैर आपको अपने बारे में भी मालूम ही नहीं है. सो ज़्यादातर लोग इमोशनल हैं और इमोशन से हम ड्राइव होते हैं. और लोग बोलते हैं, वो आपको समझाएंगे लोग, अरे इमोशंस को समझाओ, इमोशन को संभाल के रखो, इमोशंस नहीं दिखाने. दिस इज रॉन्ग. आर लाइफ इज ऑल इमोशंस. काम के अंदर भी इज ऑल इमोशंस. और जो लोग इमोशनल हैं, मैं एक ही बात बोल सकता हूँ कि दे विल बी वेरी सक्सेसफुल इन लाइफ. एंड ऑलवेज लिसन टू योर इमोशंस. ऑलवेज लिसन टू योर इमोशंस, क्योंकि आपके इमोशंस हमेशा आपको सही जगह ले जा रहे होते हैं, दिमाग आपको गलत जगह ले जाता है. दिमाग कहता है नहीं नहीं यार ये तो ऐसे ही नहीं होगा. एंड ये मत कहना किसी का लव अफेयर चल रहा है तो यार इमोशंस में, मेरा नाम मत ले लेना कल की मैंने कहा था. उसमें भी कोई गलती नहीं है, बट वी आर ऑल ड्रिवन बाय आवर इमोशंस. सुबह उठते हैं एक दिन अच्छा लगता है, उठे बहुत काम करने का दिल करता है, सब कुछ अच्छा लगता है, दूसरे दिन लगता है यार सब बकवास है, लाइफ ही खराब है यार. सो दिस इज ऑल इमोशंस, दिस इज ऑल इमोशंस, एंड वी आर ऑल ड्रिवन बाय आवर इमोशंस. एंड मुझे भी बहुत लोगों ने समझाया कॉलेज स्कूल में और आगे लाइफ में कि इमोशंस मत दिखाओ, इमोशंस मत दिखाओ, लेकिन देखिए आज मैं आपको इमोशंस दिखा रहा हूँ, आपसे कनेक्ट हो गया. Am I right? So, बिजनेस इज ऑल अबाउट रिलेशनशिप. रिलेशनशिप क्या है? इमोशंस है. लोग एक दूसरे को इमोशंस होकर एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, दैट्स ऑल. कोई एफर्ट नहीं मारनी पड़ती.
जब दिमाग लगाते हैं तो एफर्ट मारनी पड़ती है, तो इसलिए इमोशन, सब कुछ इमोशनल है, द होल वर्ल्ड इज इमोशनल वर्ल्ड एंड वी थिंक दैट वी आर नॉट इमोशनल, सम पीपल थिंक दे आर नॉट इमोशनल, बट जब उनके साथ कुछ इमोशनल कोई घटना हो जाती है तो बेचारे दो दिन तो घर से ही नहीं निकलेंगे. मतलब यू नो वी हार्डली नो अबाउट आवर ओन सेल्फ, दैट्स वॉट आई हैव लर्न इन लाइफ, एंड ट्राई टू लर्न अबाउट योर ओन सेल्फ, बिकॉज हम 99% दूसरों को जानने में टाइम लगाते हैं, अपने बारे में कुछ नहीं जानते. यही मैंने, मतलब मैंने अपने बारे में ये सीखा है लाइफ में, तो मैं आपको बता सकता हूँ कि अपने बारे में जिस स्टेज में जाके जानना चाहोगे उसी स्टेज में पता लगेगा. चलिए मैं ज़्यादा इमोशनल बातें नहीं करता आपसे, एंड इट्स गुड दैट आई एम आप लोगों के बीच में आया, आप लोगों ने मुझे सुना, धन्यवाद. और कोई क्वेश्चन मुझसे पूछना चाहता है तो ओपन फॉर दैट. ये मैंने बताया ना, कॉलेज में जैसे सब आप जैसे लोग कैंटीन में बैठ के गप्पे मारते हैं, हम भी गप्पे मार रहे थे, तो मैंने सोचा पेन के ऊपर ब्रांड रखना है, तो ऐसी मतलब कुछ बातचीत चल रही थी, बन गया नाम. देयर इज नो मीनिंग ऑफ सुकैम, सो इसका मतलब मेरे लिए कोई क्वेश्चन नहीं है. इसके दो ही मतलब होते हैं, लोग बहुत बोर हुए. एंटरप्रेन्योर बनने के लिए टेक्नोलॉजी का नॉलेज होना कितना जरूरी है? जैसे आपने इलेक्ट्रॉनिक्स का नॉलेज है, उसके बाद आप आगे बढ़ते हैं, तो आपके जो वर्कर्स थे जो आपके साथ काम कर रहे थे, ये भी उनके एक्सपर्टाइज लेवल उतनी ज्यादा नहीं होगी, तो आप खुशी होंगे आपने थोड़ा उनको नॉलेज दिया होगा, या आपका इन्वॉल्वमेंट कितना ज्यादा रहा कि आपने इतने सारे प्रोडक्ट लाइन एक साथ तो नहीं खड़े करे, लेकिन हाँ तुम्हारा कहना ठीक है कि एंटरप्रेन्योर में मुझे भी अब सोचना आता है कि मैंने क्या डिफरेंट था जो मतलब मैं कर पाया. तो मैं देखता हूँ कि यू नो पहला तो है कि एंटरप्रेन्योर में ना एक लर्निंग का एंगल बहुत ऑन होता है, लर्निंग हर चीज़ में लर्निंग करनी है. सेकेंडली आप जब किसी भी स्टेज पर आप जब आप एंटरप्रेन्योर हैं आप बच्चे, तो आपको ना लोग देख रहे होते हैं कि ये उनको ये चाहिए कि लीडर हमारा आगे चलना चाहिए, सो यू हैव टू ऑलवेज लीड फ्रॉम द फ्रंट. सो जब आप आगे जाते हैं तो लोग भी थोड़ा थोड़ा पीछे आते हैं, और टेक्निकल नॉन टेक्निकल से कोई फर्क नहीं पड़ता, जब लर्निंग आपकी ऑन है तो आप कुछ भी सीख जाओगे. मैंने 9th, 10th, 11th की जो साइंस की किताबें थी वो बाद में पढ़ी जब मैंने केबल टीवी का काम करना शुरू करा. तब तो मैंने पढ़ी नहीं थी, तब पता नहीं कैसे पास हो गया, बट यू नो यू लर्न. जब मैंने बैटरी बनानी शुरू करी, अभी मेरे 5 साल पहले की बात है, और मैंने 9th क्लास की बैटरी की दोबारा से वो करी, तो इतना जल्दी समझ आता है क्योंकि आपका लिंक हो चुका होता है, एंड अब आप पढ़ना चाहते हो, समझना चाहते हो. उस समय किसको दिमाग था मैं बैटरी का पढ़ू यार, भाड़ में जाए किसी और की बैटरी, मेरा क्या लेना देना. कोई और क्वेश्चन बोल दो यार, मुंह से सुन लूंगा मैं. आपकी पूरी लाइफ में आपने मार्केटिंग कर लिया, ऑपरेशंस करा है, एचआर करा है, फाइनेंस करा है, सो व्हाट इज योर टेक ऑन दिस एमबीए? ये मेरे लिए बड़ा धर्म संगत का क्वेश्चन है. अभी तो मेरा एक्सपीरियंस एमबीए के साथ कोई बहुत अच्छा नहीं है. अब आप सब चुप हो गए एकदम. ऐसा नहीं है, मेरी कंपनी में मेरे ख्याल से मैक्सिमम लोग एम बी एज हैं, चाहे वो एच आर में है, चाहे फाइनेंस में है, चाहे बाकी जगह में. मैं समझता हूँ जो लोग यू नो पढ़ाई आपको डायरेक्शन देती है, आपको कहती है काम सीखने के लिए, मतलब जो आप यहाँ पढ़ रहे हो वो शायद आपके कितना काम आएगा मुझे मालूम नहीं है, लेकिन काम करोगे तो काम आएगा ना. अगर आप ये चेक करते रहोगे भैया मेरे वो यार वो बंदा उस कंपनी में गया उसकी सैलरी क्या है, वो उस कंपनी में गया उसकी सैलरी क्या है, तो आपका टाइम लर्निंग में कम जाएगा, ये जानने के लिए ज़्यादा जाएगा दूसरा क्या कर रहा है. और ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में, हर कोई ये देखना चाहता है दूसरा क्या कर रहा है, अपने पे कम फोकस है. मैं इसलिए बोल रहा हूँ अपने आप को जानो, अपने पे कम फोकस है, दूसरे पे ज़्यादा फोकस है, और फिर उसी में टेंशन होती रहती है यार उसको तो 25,000 की सैलरी मिल गई, मेरा तो 20,000 की सैलरी में काम चल रहा है. तो 90% घर में जाके बाहर जाके बात करते हो यही सोचता है यार मेरी सैलरी मेरी सैलरी मेरी सैलरी. सो जिस तरह फोकस करोगे वही मिलेगा, इसका मतलब नहीं कि आपको सैलरी मिलेगी. सो अगर आपका फोकस काम पे रहेगा, मैंने बड़े सारे लोग देखे जो लोग यू नो मुझे आज मैंने क्या शर्ट पहनी है, मैंने क्या पैंट पहनी है, आई डोंट केयर. मैं घड़ी नहीं पहनता और कुछ और मेरे शौक नहीं है लाइफ में, तो क्या फ़र्क पड़ गया? आप मुझे सुन रहे हो ना? अगर मैंने बहुत बड़ी घड़ी पहन के आया होता
या कोई और सूट पहन के आया होता तो मेरी पर्सनैलिटी में कोई चेंज आ जाता? मुझे लोग मेरे काम से जानते हैं और यही बात आप याद भी रखिएगा कि लोग आपको आपके काम से जानेंगे। तो काम आपकी यहाँ पे तो अभी की सिर्फ ये हो रहा है, मुझे नहीं पता, इट्स ऑल टेक्स्ट बुक्स। इंडिया में तो टेक्स्ट बुक मतलब MBA आपको क्यों करा देते हैं मुझे समझ नहीं आती ग्रेजुएशन के बाद। बाहर तो कराते ही नहीं है, बाहर तो यू हैव टू हैव एटलीस्ट 3 ईयर्स एक्सपीरियंस। जब तक आप बाजार में गए नहीं, आप प्रोफेसर से क्या क्वेश्चन पूछोगे? और जब आप बाजार में जाओगे इंडिया में, अगर आप एक दुकानदार के साथ जाके मिलोगे, मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूं जिसमें हमारे MBAs बड़े तगड़े फेल होने लगते हैं। प्रेजेंटेशन अच्छी बनाते हैं, बाजार जाते नहीं है, पर अगर कभी चले भी जाते हैं तो एक बाजार में एक अगर आप यहाँ किसी दुकानदार से जाके मिलेंगे, कोई चाहे आप कोई FMCG ज्वाइन कर लीजिए, चाहे आप इलेक्ट्रॉनिक्स की कंपनी ज्वाइन कर लीजिए, एक दुकानदार है वो हिंदी में बात करता है या मराठी में बात करता है, आप उससे जाके अंग्रेजी में बात करो, क्या होगा? तो बोलेगा यार तो बात है, कुछ बोलेगा नहीं, लेकिन बोलेगा इस तरह से काम ही नहीं करना मैंने, तो आपकी इंग्लिश कोई काम नहीं आने वाली। सेकेंड, वो आपके साथ रिलेशन, आप उसके साथ गए, आपने उसके साथ अच्छी बात, जैसे आपके यहाँ पे जो लोग जो लोग ज़्यादा अच्छे पॉपुलर, जिन लोगों ने ऑर्गेनाइज करे ये फेयर, जो ये ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, बाकी चीज़ों में इन्वॉल्व रहते हैं, ये सब चीज़ें ज़्यादा काम आने वाली हैं आपकी वहाँ। क्या आप लोगों के साथ कैसे इंटरमिंगल होते हैं, लोगों से कैसे काम कराते हैं, लोगों के साथ कैसे माने जाते हैं, सो ये चीज़ें ज़्यादा। पर अपनी इंग्लिश में पढ़ लिया सब कुछ, स्ट्रैटेजी ये वो, भाई वहाँ स्ट्रैटेजी का तो काम अभी आना नहीं है, स्ट्रैटेजी बनाने के लिए तो आपको बहुत टाइम लगेगा। ग्राउंड रियलिटी समझोगे तो स्ट्रैटेजी बनाओगे ना, एयर कंडीशन ऑफिस में बैठ के स्ट्रैटेजीज नहीं बनती हैं जब तक आपको ग्राउंड रियलिटीज ना पाती हो, जब तक आप सेल्स को मार्केटिंग को समझते नहीं। आधे लोग हमारी कंपनी में आते हैं, मार्केटिंग उनको कुछ नहीं पता होता, मार्केटिंग MBA है लेकिन कुछ किया तो है नहीं, तो प्रैक्टिकल जब तक आप नहीं करेंगे। और मार्केटिंग क्या है, विद इन दी पहले आपकी मार्केटिंग, मैं अगर आपको मार्केटिंग बोलूं तो आपने अपने लोगों में क्या मार्केटिंग करी, यहाँ पे आप लोग बैठे हैं आपकी क्या इमेज है? अगर वो बोलता है यार ये तो किसी से बात ही नहीं करता, तो भैया वो ना तो सेल्स में फायदा, ना उसका सेल्स में कोई फायदा होना, ना मार्केटिंग में फायदा होना। यू हैव टू वन ऑफ जो लोग अब बड़ी ईगो लेके चलते हैं, वो लोग सेल्स मार्केटिंग में कहाँ सक्सेसफुल होने वाले, होने वाले? सो जो लोग एक्सेप्टेबल हैं फर्स्ट तो वही हैं, वो किसी भी कंपनी में जाएंगे, शायद शुरू में लोग अंग्रेजी में ज़्यादा टेस्ट लेते हैं, हमारी कंपनी में भी लोग इंग्लिश में टेस्ट पूछते हैं, भैया उससे इंग्लिश थोड़ी पढ़वानी है हमने। सो